दोस्तों मेरा शॉप में एक हीरो स्प्लेंडर प्रो आया है और ये बाइक टाइमिंग चेन का बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है और इसका टाइमिंग चेन का साउंड आज मैं ख़त्म करने वाला हूँ। इसका जो भी साउंड आ रहा है वो मैंने नया सेट इसमें डालने वाला हूँ इंजन में, और इंजन का साउंड आप लोग सुन सकता है और आप लोग देख सकता है ये स्प्लेंडर प्रो है। दोस्तों यही था गाड़ी और आज फाइनली इसी का काम करने वाला हूँ और आप लोग जुड़ा रहिए। और इसका साउंड क्वालिटी आप लोग सुन सकते हैं, इसका टाइमिंग चेन का बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है इसमें, आप लोग सुन सकते हैं कट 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 करके आ रहा है। और आज फाइनली मैं खोलता हूँ गाड़ी और आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने पूरा सेटअप मैंने खोल दिया, टाइमिंग चेन का जो भी आवाज़ आ रहा था सभी पार्ट मैंने एक एक पार्ट मैंने खोल दिया और आप लोग पार्ट इधर दे सकते हैं। ये टाइमिंग चेन है, ये बहुत सारा लंबा हो गया है और इसी का कारण से गाड़ी में बहुत झंझट झंझट करके साउंड आ रहा है। और ये रोलर सभी ख़राब हो चुका है, ये सभी ख़राब हो चुका है और इसी का वजह से गाड़ी में साउंड आ रही है। ये रोलर बियरिंग तो पूरा चला गया, ये रोलर बियरिंग में कुछ भी बचा नहीं है और फाइनली ये बदलना ही पड़ेगा। और ये भी पूरा काट चुका है, ये पूरा आप लोग देख सकते हैं मेरा हाथ में पूरा दाग दाग आ रहे हैं। और अभी फाइनली इसमें नया टाइमिंग चेन का सेटअप मैं डालने वाला हूँ और टाइमिंग चेन का जो भी आवाज़ आ रहा था गाड़ी में वो फाइनली मैं दूर करने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। दोस्तों मैंने हीरो कंपनी का मैंने पूरा सेटअप मैंने ले लिया और पूरा सेटअप ही मैं गाड़ी में डालने वाला हूँ और आप लोग देख सकते हैं ये जेन्युइन पार्ट है और आप लोग भी जेन्युइन ही पार्ट डालना गाड़ी में। अगर टाइमिंग का ज़्यादा साउंड आ रहा है तो आप लोग मार्केट में अवेलेबल है जेन्युइन पार्ट और जेन्युइन पार्ट का आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। आप लोग देख सकते हैं ये हीरो जेन्युइन पार्ट है, इसमें लिखा हुआ है और ये पूरा सेटअप हो जाएगा इसमें गाड़ी में। और अभी फाइनली मैं फिट करता हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने टाइमिंग चेन मैंने नया डाल दिया और ये रोलर बियरिंग अभी इसमें बैठाना है और ये आप लोग देख पा रहे हैं ये भी हीरो का जेन्युइन है, इसमें हीरो लिखा हुआ है। और पहला वाला ये आप लोग देख सकते हैं ये भी हीरो जेन्युइन पार्ट है और मैं जेन्युइन ही पार्ट में इस्तेमाल करता हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये हीरो लिखा वाला ये बाहर साइड में रखना चाहिए। और जिस भाई लोगों को पता नहीं है वो थोड़ा वीडियो अच्छा से देख के काम करना, और कोई मैकेनिक भाई लोगों को पता है ये काम कैसा होता है और आप लोग मेरा वीडियो को देख के आप लोग फिट कर सकते हैं गाड़ी। जो भी इंजन में जो भी साउंड वगैरह आ जाता है आप लोग जुड़ा रहिए। दोस्तों मैंने पिस्टन मैंने टॉप में ले लिया, जो ब्लॉक जो पिस्टन होता है वो पिस्टन मैंने टॉप में ले लिया और आप लोग देख सकते हैं इसमें जो टी का जो ऑपोजिट में एक दाग है वो मैंने कैचिंग का साथ मैंने मिचिंग किया और टाइमिंग मेरा टॉप में चला गया है। और फाइनली इधर आप लोग देख पा रहे हैं डॉट है इसमें, इस पॉकेट में छोटा एक इस पॉकेट में डॉट है और टाइमिंग मैंने इस पॉकेट में मैंने इसमें एक दाग है कैचिंग में, आप लोग देख सकते हैं। ये दोनों मैंने आमने सामने रखा और मेरा टाइमिंग परफेक्ट हो चुका है। जिस भाई लोगों को नया भाई लोग मैकेनिक सीख रहे हैं भाई लोग थोड़ा अच्छा से देखिए, मैंने ये डॉट और ये कैचिंग का साथ मैंने मैचिंग कर दिया और ये टाइमिंग इधर का हो गया है। और इधर आप लोग देख सकते हैं, इधर ये आप लोग देख पा रहे हैं टी का अपोजिट में एक दाग है, वो दाग से मैंने मैचिंग किया और ये जो कैचिंग है मैग्नेट से मैंने सेट किया। अभी मेरा टाइमिंग मेरा परफेक्ट हो चुका है और गाड़ी का जो भी टाइमिंग है वो पूरा एक्यूरेट हो चुका है। और अभी फाइनली गाड़ी एक ही किक में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा और एक ही सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए और जो भी इसमें अभी जितना बचा हुआ काम है अभी मैं फाइनली कर लेता हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए। दोस्तों मैंने टाइमिंग तो मैंने अच्छी तरीके से मैंने मिला दिया और ऑयल पम्प भी मैंने इसमें स्प्रिंग मैंने डाल दिया और अभी भी टाइट नहीं हुआ है, अभी टाइट नहीं हुआ है और इसको टाइट करना है। और कैसा टाइट करना है मैं तरीका दिखाता हूँ। ये टाइट हो जाएगा, ये टाइमिंग चेन ये जो हिल रहा है ये टाइट हो जाएगा। और आप लोग ध्यान देना ये जो स्प्रिंग आप लोग देख पा रहे हैं इसी स्प्रिंग को ही आप लोग डालना, दूसरा स्प्रिंग नहीं डालना।
और दूसरा स्प्रिंग मोटा स्प्रिंग थोड़ा हार्ड वाला डाल दिया तो 2 दिन तक अच्छा ही चलता है, बाद में फिर से और साउंड आ जाता है। आप लोग जौन सा कंपनी से जो स्प्रिंग दे के भेजता है वही स्प्रिंग आप लोग गाड़ी में इस्तेमाल करना, और दूसरा क्वालिटी का स्प्रिंग नहीं डालना, ये ध्यान रखना आप लोग। दोस्तों मैंने बोला था टाइमिंग चेन टाइट हो जाएगा बोल के, मैंने अभी टाइट कर दिया। ये जो आप लोग देख पा रहे हैं 8 नंबर का नट, इसमें ऑयल भर्ती कर देना और भर्ती करके 2-3 बार ऐसा प्रेस कर देना, ऐसा प्रेस कर देना। ये पाम आप लोग देख पा रहे हैं, ये रोड पाम है, ये रोड पाम अच्छी तरीके से टाइट हो जाएगा और साउंड बिल्कुल अच्छा आ जाएगा गाड़ी में। अभी आप लोग देख पा रहे हैं पूरा टाइट है, मैं हाथ से मैं दबा रहा हूँ, ऊपर नहीं जा रहा है। पहले तो ऊपर चला जा रहा था, अभी नहीं जा रहा है। दोस्तों मैंने फाइनली जितना काम था सभी काम मैंने फाइनली फिट कर दिया, और गाड़ी का जो भी प्रॉब्लम लेके आया था कस्टमर, वो प्रॉब्लम मैंने सॉर्ट आउट कर दिया है। और फाइनली अभी गाड़ी स्टार्ट करना है और चेक करना है इसका साउंड क्वालिटी कैसा आया है। और टाइमिंग सेट मैंने पूरा डाला हूँ, उसका जो सेट आता है वो सेट में पूरा डाल दिया। अभी जो इसमें समस्या का बात कुछ भी नहीं है, और अभी फाइनली गाड़ी चला सकता है। और अभी फाइनली अभी गाड़ी स्टार्ट करना है, आप लोग जुड़ा रही है मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने अभी फाइनली चाबी ऑन कर रहा हूँ, ये चाबी ऑन हो चुका है गाड़ी, और गाड़ी अभी सेल्फ बटन में प्रेस कर रहा हूँ मेरा हाथ में, आप लोग देखिए, और गाड़ी तुरंतली गाड़ी स्टार्ट हो चुका है। और आप लोग सुन सकता है, इसका साउंड सुन सकता है, और पहले जो भी साउंड आ रहा था इसमें वो साउंड पूरा गायब हो चुका है, और अभी इसमें नया साउंड आने लगा है गाड़ी में। और बिंदास अभी कस्टमर चला सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो को मैकेनिक भाई लोगों के पास पहुंचना चाहिए, और मैकेनिक भाई लोगों को थोड़ा मालूम होना चाहिए काम कैसा करके कस्टमर को देना है, और कस्टमर को खुश रखना है दुकान में, और कस्टमर दोबारा भी आ सकता है आपका दुकान में। और मैंने इतना अच्छी तरीके से मैंने साफ़ सफाई करके मैंने काम कर दिया, और जो भी काम लेके आया था टाइमिंग चेन का जो साउंड आ रहा था वो साउंड बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, और गाड़ी अभी बिंदास चला सकता है। और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।